अस्सलाम फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आप सब भाई खैरियत से होंगे। और माशाल्लाह ये लाहौर जा रहे हैं, जिस भाई ने लिए हैं सेल परचेज के लिए आपकी मुलाकात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या हाल है भाई? ठीक हो? तबीयत से ठीक है? आपका नाम क्या है? तला पे कहाँ से आए हो? लाहौर कौन सी जगह से? कौन सी? तो कितने जानवर हो गए टोटल माशाल्लाह आपके? 38 जानवर लिए हैं और बिल्कुल जायज़ रेट में आपको मिले हैं, सारे सेल परचेज के लिए। सबसे बड़ी बात आपका प्यार खलूस जो यहाँ पे जाने का मिला वो बहुत अच्छा मिला। सही है, और जाने का नहीं मिलता। सही। रेट से बहुत मजा आया। अच्छा मुझे एक बात बताओ, ये आपने सेल परचेज कहाँ पे करने हैं? मैंने चला इसको ग्वाल मंडी में सेल परचेज शहर में। कौन सी जगह? ग्वाल मंडी शहर में। ग्वाल मंडी कौन सी जगह पे? निस्बा रोड पे माशाल्लाह ये सेल परचेज करेगा। और 2019 आज कितने, 1 तारीख है, 8वां महीना माशाल्लाह। ये आप सामने देख सकते हैं। थोड़ी देर तक इन सब बकरों की लोडिंग करेंगे, ये आपके सामने है माशाल्लाह। और भी दोस्त आए हुए हैं और ये वाले गुजरांवाला जाएंगे और दूसरे खड़े हैं पेशावर जाएंगे और कुछ खड़े हैं कराची के भी हैं और रावलपिंडी के भी हैं। और इससे बड़े बकरे दूसरी साइड पे खड़े हैं, ये और हैं। और दूसरे दरवाज़ा जहाँ पे खोलता हूँ मैं उस साइड पे बड़े बड़े बकरे खड़े हैं। सब बकरों की और बंदों की वीडियो अलग इंशाल्लाह बनाएंगे। अगर जिस भाई ने लेने हैं आप आएँ डेरा गाजी खान में, इंशाल्लाह आपको अच्छी से अच्छी चीज़ें और बिल्कुल जायज़ रेट में आपको मिलेंगी। बाकी अलग वीडियो बनाता हूँ मैं। ये देखें ना माशाल्लाह मेला लगा हुआ होता है, अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान से लोग आते हैं। तो